बिसमिल्लिम्स अस्सलाम आईकूम मैं हूँ इकबाल सहर और आप देख रहे हैं रियल न्यूज़ वर्ल्ड नाजरीन अमरीका के फ़ौजी अड्डे गंवानता नामोबे में दो अशरों से क़ैद शख्स को अलज़ायर वापस भेज दिया गया है अमरीका के महकमा दिफा ने हफ़्ते के रोज़ फ़ौजी अड्डे गवंता नामो बे में गुजत कई बरसों से कैद एक शख्स को अलज़ायर में वापस भेज दिया है महकमा दिफा ने अपने एक बयान में इस शख्स की शिनाख्त सुफियान बरहोमी के नाम से की है और कहा है कि अमरीकी अड्डे पर अब इसको मजीद जेर हरासत रखने की ज़रूरत नहीं रही थी सुफियान बरहोमी को 2002 में गवानता नामों बे में मुंतकिल किया गया था अमरीका ने 11 सितंबर 2001 को न्यूयॉर्क पेंटागन और पेंसिलवानिया के देही इलाके में तैयारा हमलों के अमल में अलकायदा नेटवर्क के तक़ुब में इसी साल अक्टूबर में अफगानिस्तान पर चढ़ाई कर दी थी और इसने वहां से पकड़े जाने वाले अलकायदा या तालिबान जंगजुओं को कैद रखने के लिए क्यूबा में वाकई अपने फ़ौजी अड्डे पर हरासती कैंप कायम किया था अमरीका ने बाद के बरसों में अफगानिस्तान और दूसरे इलाकों से गिरफ्तारी के बाद अलकायदा और तालबान के मुबैना सैकड़ों जंगजुओं को गवंता नामों बे के बदनाम ज़माना हरास्ती कैंप में मुंतिल किया था और बड़ी तादाद में कैदियों को किसी फर्द इल्ज़ाम या मुकदमात चलाए बगैर दो अशरे तक इस हरास्ती कैम्प में मुद रखा था इस पर इसकी दुनिया भर में मजम्मत की गई थी एक वक्त में इस हरास्ती मरकज़ में कैद अफराद की तादाद तकरीबन 800 तक पहुंच गई थी फिर 2009 से 2017 तक सबक़ सदर बराक ओबामा की इंतजामिया ने इस अकूबत खाने को बंद करने का फ़ैसला किया था और उनके दौर में इन मुश्तब कैदियों की तादाद में तेज़ी से कमी आई थी और उन्हें वहाँ से इनके आबाई ममालिक या दूसरे मुल्कों में मुंतकिल कर दिया गया था महकमा दिफा ने हफ़्ते के रोज़ मजीद बताया कि इस वक्त सैंतीस कैदी गंवंता नामों बे में मौजूद हैं इनमें से अठारह दूसरे मुल्कों या मकाम में मुंतकली के अहल हैं सात तेडिक यानी मरहलावार रिव्यू बोर्ड के अहल हैं दस फौजी कमीशन के अमल में शामिल हैं और दो कैदियों को फौजी कमीशन कसूरवार करार दे चुका है लेकिन उन्हें सजा सुनाने के बारे में कुछ नहीं बताया गया मजीद अपडेट के लिए हमारे साथ वाबस्था रही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए बेल बेलाइकॉन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन बार वक्त आप तक पहुँच सके कमेंट बॉक्स में अपने ख्याल का इजहार कीजिए मुझे दीजिए इजाज़त मैं हूँ इकबाल सैर और आप देख रहे थे रियल न्यूज़ वर्ल्ड इस्लाम जिंदाबाद पाकिस्तान पाइंदाबाद